तुम्हें खूब उत्तम मराठी समझते तुम्हारा थोड़ा थोड़ा बोलू शकते तोड़फोड़ okay. करूँ बोलते ना कभी कभी पर... और इतने इतने सारे चीज मुझे सुधीर जोशी ने सिखाए तुम तो, I have learned from one of the greatest Marathi actors in my opinion. सारे दे देखिए और मैं शिवाजी मंदिर में जाते रहता हूँ मराठी नाटक देखने के लिए आ, आ, एक दोन मराठी पिक्चर में काम भी किया है मंडई नमस्कार मी प्रेरणा आणि तुम्ही बघताय सकाळ सकाळ सन्मान पुरस्कार 2025 विविध मान्यवर मंडळी येत आहेत आणि माझ्यासोबत आता जे अभिनेते आहेत ते सगळ्यांचेच लाडके आणि लोकप्रिय अभिनेते आहेत ते म्हणजे भवनी रानी सर सर कसे आहात तुम्ही मी बरं मस्त आहे थँक्यू प्रेरणा सन्मान मिळाले मला थँक्यू व्हेरी मच आयम व्हेरी ऑनर मला भेटून खूप छान वाटतंय कारण तुम्ही खूप उत्तम मराठी समजते तुम्हाला आपण पण बोलू शकते थोडं थोडं बोलू शकते तोडफोड करून आपण छान बोलत बोलतो ना कधी कधी कसं वाटतं मराठी पुरस्कार सोहळ्यामध्ये तुम्हाला एक अवॉर्ड मिळतोय आणि हे खरंच मानायचं आहे आणि खरं कर... तुम्ही सगळे कलाकार मराठी आणि भाषेवर खूप प्रेम करता मी प्रयत्न करतो मी तुम्हाला काही सांगायला देखील मी तीस वर्ष पहिले मी माझा माझं पहिलं नाटक होतं आय एम नॉट बाजीराव आणि सुधीर जोशी एवढा मोठा कलाकार मला मला बिकॉज माय ऑनर टू वर्क आणि सुधीर जोशी मला ऍक्टिंगचा खूप काही शिकवले मला डिटेलिंग ऍक्टिंगची डिटेलिंग कसं डायलॉग पकडायचा सोडायचा आणि

जाते रहता हूँ मराठी नाटक देखने के लिए आ, एक दोन मराठी पिक्चर में काम भी किया है वेंटिलेटर नेशनल अवॉर्ड विनिंग फिल्म मित्र राजेश निर्देशक होते तो बहुत ही मजेदार था ना शिवाजी मंदिर सुधीर जोशी ने माला गेमी गे दी हैबिट तो शिवाजी मंदिर इट इज वेरी क्लोज टू माय हाउस मैं जाते रहता हूँ वहां पे लास्ट वन आई सॉ लास्ट दो जितेंद्र जोशी च मस्त नाटक देव बाबल देव बाबली आधा मेरे को समझ में नहीं आया लेकिन पूरा समझ में आया बहुत सारा words मुझे समझ में नहीं आया क्योंकि वो टफ मराठी है वो लेकिन इतना मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे प्लेज ऐसे ऐसे नाटक जब सक्सेसफुल होते हैं तो होप होता है कि अच्छी चीज का भी मतलब जगह है इस दुनिया में सिर्फ रील्स नहीं प्रत्येक वे तुम्हें नाटक जाता आप जाते हैं उस नाटक के इवेंट के लिए या फिर ड्रामा हो वहाँ पे आप विजिट करते हैं और आप देखते हैं सीखने को मिलता है सीखने को मिलता है मेन चीज है हम लोग एंटरटेन होने को जाते हैं वहाँ के ऑडियंस बहुत ही सीरियस होते हैं कभी ऐसे ऐसा नहीं है कि सोशल इवनिंग के लिए घूमने आए अच्छा लगेगा तो ताली बजाएंगे अच्छा नहीं लगेगा तो ऐसा बैठे रहेंगे वहां का जो थिएटर ऑडियंस है महाराष्ट्र थिएटर ऑडियंस अमेजिंग लेकिन आज आपको एक मराठी पुरस्कार में आपको मराठी की सब ऑडियंस है सब मराठी लोग है जो आपको इतना सारा प्यार, प्यार करते हैं मैं बहुत खुश अच्छा लगता है अच्छा, अच्छा अपना है तो पुरुश्कार, पुरुश्कार है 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 स्टेट महाराष्ट्र महाराष्ट्र मुंबई तो मराठी पुरस्कार पुरस्कार सम्मान और फिर से अभिनंदन आप Thank you, you're very kind.